हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको लेकर आया हूँ बहुत ही रोचक आइटम जो लमसम सभी के घरों में इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ, ये एक स्त्री है, इसको प्रेस कहा जाता है। और आज इसकी में हम फाल्ट बनाने वाले हैं रात को। और इसमें लाइट देते हैं, ये लाइट दिया जा रहा है। स्विच बोर्ड में चेक करते हैं हम लोग। देखिए इंडिकेटर नहीं जल रहा है, साथ इसमें लाइट नहीं आ रही है। प्रेस में नॉर्मली यही पार्ट होता है कि लाइट नहीं आ रही, घंटा लाइट मार रहा है या फिर हीटिंग नहीं हो रहा है। ये 3 कंडीशन होते हैं प्रेस में। और चौथा कंडीशन होता है जो ऑटोमेटिक प्रेस होता है, उसका ऑटो कट प्रेस होता है। प्रेस में लाइट नहीं आ रही तो इसके हम रिपेयरिंग करते हैं। तो उसको खोलने के लिए प्रेस का इस्तेमाल ये होगा। यहाँ से ये खोला जाएगा, हालांकि हमने इसको खोल रखा है। ये ऐसे खुल गया, इसका कनेक्शन वायर है। आपको बता दें कैसे होगा। अंदर की बॉडी खोलने के लिए यहाँ पे देखिए 2 स्क्रू दिया है। उसमें ये खोलेंगे तो प्लेट हो जाता है। हालांकि वो पहले यहाँ चेक करना है, उसके बाद उस पर आएंगे हम। तो उसको ये कनेक्शन को हम चेक कर लेंगे इस प्लग से कि तार में लाइट पास हो रही कि नहीं, वहाँ तक चेक करते हैं अपने लिए। दोस्तों, इस प्लेट को चेक करने के लिए हमने तार को अलग कर दिया है प्लेट से। सबसे ज़्यादा फॉल्ट होता है तो वायर में ही होता है। तो वायर की कैंटिटी हम चेक करेंगे। इस छोर को पकड़िए और इस छोर से आप नाप लीजिए कैंटिटी आ रहा है कि नहीं आ रहा, तार बदल लीजिए, चालू हो जाएगा। तो इस तरह से चेक करते हैं। देखिए ये हम लगाते हैं कनेक्शन। देखिए मीटर बता रहा ये तार सही है। दूसरी पिन पर लगाते हैं, दूसरी पिन पर रेड वाले पर देखिए रेड ऑफ लगा है, बता रहा है तो हो गया। अभी तार सही है। इसमें जो ज्वाइंटर है दोनों जी दूसरी इसमें लगा कर हम चेक कर लेंगे कि यहाँ लाइट पहुँच रहा है कि नहीं। इसके अगर नहीं पहुँच रहा है इसमें कार्टून पार्ट जैसे बना हुआ है, इसको घुमा कर देखना पड़ेगा ये बंद तो नहीं है। और इतना भी नहीं होता है तो फिर इसको ओपन करेगा, तो दिखा दें कैसे ओपन होगा ये। और इसमें हम सीरीज की लाइट दे रहे हैं, लाइट जा रहा है, साथ इसमें मूर्चा लगा हुआ है, पड़ नहीं रहा। इसको हम सही कर लेंगे दोस्तों, ये सही हो जाएगा। दोस्तों साफ पूरा कनेक्शन कर दिया गया है। इसको हम चेक करते हैं। सबसे पहले आप जो इसका भी पार्ट बनाते हैं चेक करिए। इसके लिए आपको करना ये है दोस्तों, इस पर लगाइए और एक बॉडी पर लगाइए। अगर बॉडी में कोई लाइट आएगा तो आप स्विच पर चेक करेंगे, स्विच आपका जलने लगेगा। इस तार से इस तार को चेक कर लीजिए, इस तार से इस तार को चेक कर लीजिए। और ये तो बॉडी अब बताई है, तो चेक करना बैठा है। इस तार से और इस तार से बॉडी में ट्रांसफर, बॉडी में लाइट आता रहेगा। काम जब भी करिए तो सीरीज बोर्ड में करिए, बेहतर रहेगा दोस्तों। उसके बाद चेक करेंगे सीरीज में। जब चेक करते हैं सीरीज का मतलब जो प्रेस करने पर जल जाती है। जब सीरीज को डायरेक्ट करेंगे आप तब जो है इसकी जलेगी और हीटिंग होगी। ठीक है दोस्तों, इसमें घबराने की बात नहीं है। इसका वाट ज़्यादा होता है, इसलिए सीरीज का मतलब 100 वाट का होता है। ये जो होता है 450 वाट का होता है, 600 वाट का जल है पूरा। तो इस तरह इसका रिपेयरिंग होगा, आपको हम दिखाते हैं चेक करके। आप भी समझ लाइट दे रहे हैं, ये सीरीज बल्ब जल जाएगा। सीरीज बल्ब हमारा जल गया, लाइट ये हो ही रहा है। बताया ये 600 वाट का है और 1200 वाट का सीरीज जल जाता है। अब इसको हम डायरेक्ट करेंगे, इंडिकेटर जलेगी। इंडिकेटर जलने लगा डायरेक्ट ये तो सीरीज जो है ऑफ हो गई है। ये गर्म भी होगा, इसको डाल देते हैं, चेक कर लेंगे दोस्तों। ये हीट भी हुआ है।